नमस्ते दोस्तों। आज है डे 3 ऑफ प्रोजेक्ट रीबिल्ड। हर सुबह एक नया चांस है। एक्सक्यूजेस नहीं, सिर्फ एग्जीक्यूशन चाहिए। सुबह 5:30 बजे उठ गया, फ्रेश हुआ और प्री वर्कआउट मील लिया। उसके बाद जिम गया। आज था पुश डे, सो इंक्लाइन डंबल प्रेस, बेंच प्रेस, केबल फ्लाइज, शोल्डर प्रेस, लेटरल राइज और कार्डियो भी मारा। घर आया, ठंडा पानी डाला फेस पर और टेरेस पर सनबाथ लिया। ऊपर काफी गर्मी थी तो नीचे आके मेडिटेशन किया 10 मिनट तक। उसके बाद पहला मील लिया इडली और बुक के 10 पेजेस पढ़े। थोड़ी देर बाद कोल्ड कॉफी बनाई, सिंपल और टेस्टी। फिर वीडियो एडिटिंग शुरू की। काफी टाइम लग गया उसमें, लेकिन उसके बाद मैंने पढ़ाई स्टार्ट करी। फिजिक्स के कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए। दूसरा मील में मैं बनाया 5 एग के साथ ऑमलेट, हाई प्रोटीन सिंपल डिनर। पाइथन सीखना स्टार्ट किया पर कंप्यूटर सपोर्ट नहीं किया। कल से नए स्किल पे शिफ्ट हो जाऊंगा। बस दोस्तों, ग्राइंड नेवर स्टॉप। अपना टाइम आएगा पर बना के लाएंगे।